अस्सलामुअलैकुम गाइस, मेरा नाम है इस्माइल। आप देख रहे हो शेख डेरी व्लॉग्स। तो गाइस आज हम लोग आपको बताते हैं कि हम लोगों ने ना पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि हम लोगों ने 2 गायों का दूध बंद किया हुआ है। तो गाइस ये वो गाय है जिसका हम लोगों ने दूध बंद किया हुआ है। एक वो अंदर ठहरी है, वो दूसरी साइड पर, और एक ये है। तो गाइस ये जो गाय है ये बहुत ही गंदी गाय है। मतलब कि दूध में तो सही है लेकिन ये शरारती बहुत है। हम लोग ने बहुत कोशिश की है कि हम लोग ना इसको बड़ी गाय में छोड़ दें। देख सकते हैं वहाँ बड़ी गाय ना, गायें अलहदा होती हैं, बच्चियाँ अलहदा होती हैं। कि हम लोगों की कोशिश थी हम लोग इसको गाय को भी वहाँ छोड़ दें, लेकिन हम लोगों ने जब इसको छोड़ते हैं लेकिन ये वहाँ से ऊपर से जंप लगा कर ना बाहर आ जाती है। वो इस वजह से आ जाती है क्योंकि ये छोटी सी थी, यहीं पैदा हुई थी, इस वजह से ना वो ना हम लोग ने इसको यही इसी जगह पर ही पाला था। देख सकते हैं इसी जगह पर ही पाला था। और ये फिर यहाँ की हेल की हो गई है, ये फिर वहाँ जाती नहीं है। तो गाइस आप लोग देख ही सकते हैं यहाँ पे भी बांस लगे हुए हैं, ये भी बराबर है वो भी बराबर है। अब यहाँ से वो ये जंप लगा नहीं सकती है, वहाँ से ये जंप लगाकर बाहर आ जाती है। ये बहुत शरारती गाय है, ये कहती है जहाँ मेरी जगह है वहीं पर ही रहूँगी मैं। तो गाइस ये बचपन से इस वजह से यहीं रही है, तो ये यहीं की ही फेर की हुई है। जो जानवर जहाँ का रहने का हो जाता है वो वहीं पर ही रहता है। तो गाइज उसको नई जगह ना बहुत गलत लगती है कि यहाँ पर मेरा सही नहीं है, वहाँ पर और भी बड़े जानवर है ना, बड़ी गाय। तो ये कहती है वहाँ पर मैं जाती नहीं हूँ, वहाँ पर बहुत बड़े जानवर खड़े हैं। तो गाइज ये देख सकते हैं ये माशाल्लाह से बड़ी अच्छी गाय है, और ये इसका भी दूध बंद हो गया और ये भी माशाल्लाह से फुल तैयार गाय है। तो गाइज अभी हम लोग आपको बताते हैं, हम लोग ना पिछली मंडे में ना आपको दिखाया था कि हम लोग ना जानवर लेकर आए थे, बहुत सारे बछड़ी लेकर आए थे। तो गाइज ये वो बछड़ी थी जो हम लोग ना लेकर आए थे, और हम लोग ने आहिस्ता आहिस्ता इनको अब हेल्का कर दिया। अब ये इकट्ठे रहते हैं खुले माहौल में। तो गाइज अभी आपको दिखाता हूँ कि हम लोगों ने ना पिछले जो व्लॉग्स जो हैं अब आप लोग देख रहे हैं, तो पिछले व्लॉग में देखे कि हमने आपको बताया था कि हमारे पास बछियाँ खड़ी हैं, वो हम लोग तैयार कर रहे हैं। तो माशाल्लाह से वो बछियाँ भी तैयार हो गई हैं। एक ये बछड़ी आपको दिखाई थी, और भी बछड़ी, ये वाली बछड़ी भी दिखाई थी। तो गाइस माशाल्लाह से ये भी अब तैयार हो गई हैं, और इनको भी टीका रखवाया हुआ है, इसको भी टीका रखवाया हुआ है, और इसको भी टीका रखवाया हुआ है। तो गाइस इनकी ना बछड़ियों को ये बड़ी गंदी आदत होती है, ये देखें ये बूंदर पर चढ़ जाती हैं। तो अभी माशाल्लाह से 2 हमारी बछड़ियां अब तैयार हैं, लग भी चुकी हैं। बकाया हमारे पास रह गई हैं 2 और। एक ये वाली बछड़ी रह गई है, और एक वो जो अंदर खड़ी है बड़ी वाली, वो सामने खड़ी है। तो आपको दिखाता हूँ वो कौन सी बछड़ी है। तो गाइस ये वो बछड़ी है, यही है वो बछड़ी। एक ये 2 बछड़ियां रह गई हैं। तो गाइस ये भी इंशाल्लाह हम लोग तैयार कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं पूरी, इंशाल्लाह ये भी तैयार हो जाएंगी। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं इस गाय ने ना ये टांग फंसा ली है अपनी। अभी मैं टांग निकालता हूँ इसकी। तो गाइस ये माशाल्लाह टांग निकल गई है, और गाय भी माशाल्लाह से ठीक है। तो गाइस अभी हम लोगों ने को ना गिफ्ट मिला था एक, ये हम लोगों ने ऐसे ही शौक से रखी हुई है क्योंकि ये देसी है। देसी हम लोगों ने ज़्यादा रखा हुआ है ना, क्योंकि हमारे पास सारी गायें आप लोग देख ही सकते हैं, हमारी गायें सारी फ्रीजन है। अभी हम लोगों ने ये शौक की रखी हुई है, ये देसी है माशाल्लाह से। ये भी तैयार है। हमारे पास जितने भी जानवर हैं अल्लाह का शुक्र है कि माशाल्लाह से सारे बछड़े जो बछड़ियाँ तैयार खड़ी हैं। तो गाइज एक और भी दिखाता हूँ। गाइज ये वाली बछड़ी भी है, ये भी माशाल्लाह से तैयार है, और आप लोग देख सकते हैं ये अभी पहलन बच्ची है। ये देखें ये माशाल्लाह से बहुत ही प्यारी बच्ची है, और इसकी खूबसूरती देख सकते हैं आप लोग। देखिए चाल वगैरह देख सकते हैं, माशाल्लाह से बड़ी अच्छी बच्ची है। और हम लोगों ने इसको भी ना, ये भी माशाल्लाह से घर की है,
हम लोग इसको बाहर से लेकर आए थे, छोटी सी थी, इसको हम लोगों ने पाला माशाल्लाह से। अब हम लोग इस स्टेज पे पहुंच गए हैं, इसको ले आए हैं इस स्टेज पे। तो गाइस माशाल्लाह से आप लोग देख ही सकते हैं इस बछड़ी को कितनी माशाल्लाह से तैयार हुई हुई है। और अभी हमारे पास जानवर जो हैं फुल तैयार जो हैं, ये 3 जानवर अभी हमारे पास तैयार हुए हुए हैं। और अभी हम लोग और भी कोशिश कर रहे हैं, ये अभी खड़े हैं, ये भी इंशाल्लाह तैयार करेंगे और आपको भी रोज़ाना की अपडेट देते रहेंगे। तो गाइस आपको मैंने ना दिखाया था कि एक 3 थनों वाली एक गाय है जो जिसने अभी बच्चा दिया था। तो गाइस यही है वो बछड़ी, लेकिन माशाल्लाह से इसको भी हम लोग तैयार कर रहे हैं। और मैंने इसका नाम रखा हुआ लाडो, लेके आता हूँ ना लाडो के नाम से। तो गाइस ये आती भी है मेरे पास, अभी आपको दिखाता हूँ कि आप बुलाता हूँ। लाडो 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 आजा, लाडो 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 आजा आजा। तो गाइस आप लोग देख ही सकते हैं मेरे पास आ चुकी है और इसका नाम मैंने लाडो रखा हुआ है। ये देखें नाम से आ गई है मेरे पास ही, माशाल्लाह से बहुत ही प्यारी बच्ची है। और अभी हम लोग और भी कोशिश कर रहे हैं कि और जानवर लें। अभी गर्मी बहुत है, इस वजह से ना हम लोग जानवर ले नहीं रहे, क्योंकि गर्मी बहुत होती है। जो कि नया जानवर जो आता है ना वो अपनी जगह को ना बहुत मुश्किल से सेटल करता है नई जगह पर। तो गाइज अभी हम लोग ना और काम कर रहे हैं। तो गाइज मेरे अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस लाजमी कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो गाइज अब हम मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, आज के लिए अल्लाह हाफिज़।